दोस्तों क्या अवंतिका भट्ट सौरभ जोशी हैं? शौक लगा? मुझे भी लगा था। चलो बताता हूँ। आज वाले ब्लॉग में अवंतिका भट्ट सौरभ जोशी बनी थी, जो कि उनकी एक्टिंग कर रही थी। इस प्रकार करते करते अवंतिका भट्ट तो सौरभ जोशी को रोस्ट करती हैं, और करते करते इतना रोस्ट कर दिया कि ये कुछ बोल दिया। और गाइस मेन तो ये ना कि आप लोगों का प्यार है गाइस। मैं जो कुछ भी हूँ ना आज आप लोगों की वजह से हूँ गाइस। मम्मी पापा का आशीर्वाद तो है ही, लेकिन आप लोगों का प्यार सबसे ज्यादा है गाइस। अगर आप ना होते ना तो चैनल यहाँ तक नहीं पहुँचता गाइस। ओ भाई सौरभ जोशी पीछे, ओ भाई मेरा हमशक्ल। ऐसा बोलना चाहिए था। आप मुझे सब्सक्राइब करके कमेंट में जरूर बता देना।